औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आसिम ज़ाहिद डिफरेंट वर्ड 12 में। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं मिनी कीबोर्ड का रिव्यू लेकर आया हूँ, बैकलाइट। फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी प्रोडक्ट है, तो मैंने सोचा आपके साथ क्यों ना शेयर किया जाए। फ्रेंड्स, अगर इसकी यूजेज की बात की जाए तो ये एक, जिस तरह कि आपको स्क्रीन पे कीबोर्ड नज़र आ रहा है, जिसके साथ एक टच पैड है और ये वायरलेस होता है। तो फ्रेंड, यूसेज की अगर बात की जाए तो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है ये स्मार्ट टीवी, एंड्रॉयड टीवी बॉक्स, जिस तरह कि मैं इसे एंड्रॉयड टीवी बॉक्स के साथ इस्तेमाल कर रहा हूँ। पीसी, नोटबुक, नेटबुक और टैबलेट, यानी कि अब आपको माउस की और कीबोर्ड की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास पीसी है तो ये उसके साथ भी इजीली इस्तेमाल होता है। तो फ्रेंड्स, वैसे तो स्मार्ट टीवी के साथ उसका अपना वॉइस ओवर वाला रिमोट होता है, जिसमें हम गूगल असिस्टेंट के साथ वो कनेक्ट होता है। एंड्रॉयड बॉक्स के अंदर सॉफ्टवेयर में, जैसे यूट्यूब या गूगल में माइक का साइन तो आता है, उसे हम करते हैं, लेकिन इसमें माइक की फैसिलिटी रिमोट के अंदर नहीं है जिससे हम बोलें और वो टाइप करें। तो फ्रेंड्स, हमें टाइपिंग की बहुत प्रॉब्लम होती थी। जिस तरह मैंने आपको कहा, इसमें गेम्स भी खेल सकते हैं, तो गेम्स बंदा इस रिमोट के साथ तो बिल्कुल नहीं खेल सकता। यानी कि सर्चिंग के लिए बहुत मुश्किल होती थी। स्क्रीन पर एक आपको कीबोर्ड दे दिया जाता है और उसे आप अप डाउन करके, यानी कि ये जैसे कि आपको माउस का बटन नज़र आ रहा है, अगर आप माउस का बटन दबाएं उसके बाद वो माउस आता है, उसको नीचे लेके जाना है तो डाउन करना पड़ेगा, अप करना पड़ेगा इन नेविगेशन के बटन्स के। तो वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती थी। तो मुझे ये नेट पे मिली थी और मुझे काफ़ी ज़्यादा इसके व्यूज़ अच्छे लगे थे। इसमें फ्रेंड्स, जिस तरह ये अप एंड डाउन के नेविगेशन के बटन हैं, सेम वही हैं। इसमें फैसिलिटी सबसे अच्छी जो चीज़ है, सबसे पहले एक बहुत फास्ट और बहुत स्मूथ एक टच माउस पैड है। इसमें डबल क्लिक की भी ऑप्शन है, सिंगल क्लिक से भी ये चल सकता है, और इसमें बटन भी दिए हुए हैं, यानी कि लेफ़्ट और राइट। अगर आपसे टच नहीं सही चलता है, वैसे इसका बहुत स्मूथ टच है, अच्छा टच है। और ये फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी है। ये वॉल्यूम अप डाउन का है, पॉज का है, प्ले बैक के बटन है, और बाकी एफ फंक्शनल कीज़ हैं, एस्केप कीज़ हैं। यहाँ से लेफ़्ट साइड पे भी माउस के क्लिक दिए हुए, राइट और लेफ़्ट के। तो फ्रेंड्स, अगर डिब्बे की तरफ आपको फिर लेकर आऊँ तो ये जिस तरह स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, पीसी के साथ बहुत अच्छा चलेगा, नोटबुक के साथ, नेटबुक के साथ, टैबलेट के साथ। फ्रेंड्स, ये वायरलेस है। इसके अंदर यहाँ पर हमें एक एंड्रॉयड जैक मिलता है, जो इसके साथ लीड आई है, वो एंड्रॉयड की एक लीड आई है। चार्जर नहीं उन्होंने दिया, आप अपने मोबाइल के चार्जर, एंड्रॉयड चार्जर से भी इसे चार्ज कर सकते हैं। अगर हम इसके बैक पर आते हैं तो हमें बैक में एक छोटी यानी कि लिथियम बैटरी मिलती है 3 वोल्ट की, और एक अदद इसका वायरलेस यूएसबी, जो इसका कंट्रोलर है, जो आपकी टैबलेट या एंड्रॉयड बॉक्स के साथ ये लगेगी, जो उसको फंक्शनल बनाएगी। तो इसके साथ इसका साइज़ भी उन लोगों ने यहाँ पर दिया हुआ है, और पूरी स्पेसिफिकेशन 300 mAh की इसमें बैटरी है और 3.3 वोल्ट की है बैटरी। ये वायरलेस है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑपरेट होता है। यहाँ पे भी आप इसका यूसेज देख सकते हैं, बैक साइड पे भी। तो फ्रेंड्स, ऑन करके अगर इसको देखा जाए तो हमें ये काफ़ी इसका डिस्प्ले अच्छा आता है। इसमें FN प्लस F2 को दबाया जाए तो 3 कलर्स की लाइट आती है, जो पहली रेड है, दूसरी ग्रीन है, उसको तीसरी ब्लू है। तो इसमें 3 कलर की लाइट्स का भी है कि आप इसे अंधेरे में भी कीबोर्ड को इजीली यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा इस्तेमाल हो रहा है। ये मैंने X96 Q Pro के साथ ही मंगवाया था, क्योंकि मैंने आपको बताया था मैं एंड्रॉयड बॉक्स यूज़ कर रहा हूँ डैनी का, तो इसमें ज़रा सा खाली टाइपिंग का होता है। इसमें हम गेम्स भी इजीली खेल सकते हैं फ्रेंड्स। जैसे हम लैपटॉप में ये WASD कीज़ होती हैं। तो फ्रेंड्स, साइज़ इसका, मैंने इसकी जो लेंथ बनती है वो 4.5-5 इंच की है, विड्थ इसकी 5.5-5 इंच की बनती है,
यानी कि लेंथ इसकी थोड़ी सी कम होगी, तकरीबन होगी 5 इंच कर लें, और विड्थ इसकी, और इसके पेज पे भी उन्होंने आप देख सकते हैं लेंथ विड्थ दी हुई है 146.8 सेंटीमीटर है, मिलीमीटर में है लेंथ विड्थ, और हाइट उन्होंने दी हुई है इंटू 19 mm। तो फ्रेंड्स ये इसकी साइज़ है, और ये काफ़ी अच्छा है, तकरीबन ये 4-5 इंच का इसकी विड्थ बनती है। तो फ्रेंड्स अगर इसका बॉक्स देखें, ये है, और ये मैं यूज़ कर रहा हूँ, और ये बहुत यानी कि इजी टू यूज़ है। तो फ्रेंड्स अगर इसका टीवी पे रिव्यू लिया जाए तो वो बहुत अच्छा है, आइए देखते हैं कैसा है। फ्रेंड्स तो ये यूएसबी किसी भी एक इसकी साइड पोर्ट में मैंने लगा दी है जो इसे कनेक्ट करेगी। अब हम रिमोट की मदद से इसको ऑन करते हैं, जैसे कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। अब हम यहाँ पे कीबोर्ड को भी ऑन कर देते हैं, और फ्रेंड इसकी टाइमिंग काफ़ी अच्छी है। अभी तक जब से मैंने लिया है ये ज़्यादा चार्जिंग की ज़रूरत नहीं पड़ रही। मैंने 1-2 दफ़ा मिनट में चार्ज किया था, थोड़ी मैं यूज़ करता था, और उसके बाद ये 5 मिनट भी नहीं चार्जिंग पे लगता था। तो टाइमिंग काफ़ी होगी। मुझे अभी इतना मैंने यूज़ नहीं किया, 1 महीना ही हुआ इस कीबोर्ड को भी आए हुए, मिनी कीबोर्ड को। तो फ्रेंड्स आइए इससे आपको इसका माउस पैड यूज़ करके दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स अगर देखा जाए तो इसके जो अपने रिमोट से अगर इसका माउस यूज़ करने की जाए तो सबसे पहले मैं उसे क्लिक करता हूँ, तो एंटर द माउस मोड जो से वो हो गया है। तो फ्रेंड्स बहुत मुश्किल यूज़ होता है इससे सर्चिंग में। चलिए माउस तो यूज़ हो गया, लेकिन जब आपको टाइप करना पड़ता है वो बहुत मुश्किल होता था। तो जब से ये मैंने लिया है, अब मैं आपको इसका इस्तेमाल करके बता देता हूँ। जैसे मैं अब YouTube ओपन करने लगा हूँ, YouTube ओपन हो गया, इधर मैं सर्चिंग करता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्क्रीन पर भी आपको कीबोर्ड दे दिया है, लेकिन वो बहुत मुश्किल होता था यूज़ करना। अगर मैं इसी से यहाँ से टाइप करूँ तो वो भी है। तो मैं अपने चैनल पे चला जाता हूँ। तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी इसका रिव्यू दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो को आपको कैसी लगी, इसे लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा मेरे चैनल पे, और अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।